मिलते हैं नए एक्सपेरिमेंट और नई वीडियो के साथ। तो गुजरात आज का एक्सपेरिमेंट कुछ जैसा कि गजर 170 फीट लंबे पाइप के अंदर गजर वहाँ पर बोले यहाँ पर सुनाई देगा। गुजरात हम यही ट्राई करेंगे। ये वही पाइप है जो हम सिंचाई में काम लेते हैं यहाँ पर खेती के लिए। तो गुजरात आप देखिए आप हमारा ये पाइप से बोल देता हूँ। कुछ सुनाई दे रहा है? हाँ सुनाई दे रहा है। देखो सुनाई दे रहा है। हाँ हाँ सुनाई दे रहा है। हाँ सुनाई दे रहा है। तुझे को सुनाई दे रहा है? हाँ हाँ सुनाई दे रहा है। आपने देखा कि 170 फीट लंबे पाइप के अंदर आवाज आ रही थी, मतलब कि कैसे इतना पतला फिर भी आवाज आ रही थी। तो जरा अब की बार ट्राई करेंगे 500 फीट लंबे पाइप के अंदर। और आप प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हम मिलते हैं ऐसे धमाकेदार वीडियो में।